हाय गाइस, मेरे चैनल का नाम है एलके इलेक्ट्रॉनिक। आपको ये बोर्ड फिट करके दिखाने वाले हैं हम। इसके लिए आपको पीवीसी बोर्ड और 2 बटन और 2 सॉकेट की ज़रूरत पड़ेगी। पहले हम इसको फिक्स कर लेते हैं। इसके लिए आपको 2 तार की ज़रूरत पड़ेगी। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। आप कमेंट कर देना, आपको सभी प्रकार के बोर्ड सिखा देंगे। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।